तो हेलो भाई। इस तरह से किसी भी भाई का अगर फ़ोन घर पे पड़ा हुआ है तो भाई अच्छे रेट में बेचो। कहाँ बेचो? आर मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर। अगर किसी भाई को कांटेक्ट करके भी बेचना है तो इस नंबर को अच्छे तरह से लिख के रख लो। कॉल कर सकते हो। कॉल करने के बाद हम लोग आ जाएंगे आपके घर और ये सब फ़ोन अच्छे रेट में खरीद सकते हो। तो सबसे पहले बता दें, आप शॉप पे आना चाहो तो कहाँ आओ? तो उस दिनाली से थोड़ा सा आगे आने के बाद आपको LIC ऑफिस के जस्ट बगल में दिखता है आर मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर। तो भाई यहाँ मिलेगा ये सब फ़ोन पे अच्छे रेट आपको मिल जाएंगे। कहीं नहीं मिलेंगे, पर यहाँ आर पे आपको अच्छे रेट मिल जाएंगे, क्योंकि भाई आर सिर्फ सेकेंड हैंड फ़ोन के लिए ही खुला है। सेकेंड हैंड फ़ोन के लिए खुला है। जिस किसी भी भाई का घर पे टूटा फूटा फ़ोन पड़ा है वो बेच सकते हो। कहाँ बेच सकते हो? आर मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर। बाकी भाई वीडियो अच्छा लगे ना, लाइक करो, कमेंट करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। जितना ही शेयर करोगे उतना ही धमाकेदार ऑफर के साथ आएंगे। आर मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर।